दादी का हाल है? बढ़िया है भैया। बोल नहीं वहाँ गेहूँ बोए जाई। हमरे घरे एक समस्या है। का भैया? अरे हमरे घरे पता नहीं का है, रात में बहुत पर्यटन के आवाज़ आवत थी। 12-1 बजे थे जैसे भूतन पर्यटन के आवाज़ आवे लागत थी। 12 बजे? हाँ 12 बजे आवत नहीं। हाँ, तो ये आज एक पंडित बुलाए ना, बहुत दूर से आया रहा। तो वह कहीं तोरे घरे भूत प्रेत के साया है बहुत तगड़े से। तो हमें झाड़ के यदि एक नेबुआ दही ना, हाँ झाड़ के कहीं, हाँ कहीं नहीं का कोई कांधे धे जाओ तो यूके ही चली जाई, तोरे ही सड़ जाई। अरे वो नहीं सही बताए ने, बहुत बड़े ज्ञानी बाबा हैं। लोग धई के देखी कंधों नहीं दिक्कत देखी तो हमें बहुत परेशानी है हमरे घरे। नहीं रखवाई देख लो, नहीं कर रखवाई देख लो, बहुत परेशानी है। नहीं रखवाओ क्या बताई, नहीं रखो का कहीं तो हमरे घरे परेशानी है। भूत प्रेत के साया है कहीं तो रखवाई लो बाबा कहीं ना। हमरे घरे भूत प्रेत नहीं तो रखवाई हो नहीं कर रखवाई लो बताई। नहीं हमरो तबियत बहुत खराब है, कर रखवाई लो। हमरे बहुत रात का भूत प्रेत के आवाज आवत थी, खून छितरान रहा था इससे रात में। नहीं का तोरे ऊपर रखवाई लो बताई। नहीं कर आज रखबे न बुआ, हमरे घरे भूत प्रेत के साया है। हाँ तो रखबे हम, वो कहीं नहीं कोनो बूढ़ा के ऊपर रख दियो तो हट जाई। नहीं हम तोरे ऊपर थर पे नहीं न रखे दिया। हम कौन चिल्वा, हम तबे नहीं ठीक है।